ये रास्ता बंद कर दिया है और सिर्फ उधर से जो गाड़ियाँ आ रही है वो जा रही है, इधर से भी जाने के लिए बंद कर दिया है। जाने के लिए बस रास्ता बंद हो गया है। सिर्फ ये एक चालू है रास्ता, दूसरा ये रास्ता चालू है, ये रास्ता बंद कर दिया है। ये सिर्फ इधर से जो भी गाड़ी आने का हो मतलब उस साइड से बंद कर दिया है। इधर से देखो बैरिकेडिंग कर दिया है रास्ते को, रास्ता ये बंद कर रहा है, गाड़ियों को यूटर्न कर रहा है। आगे से उधर से भी रास्ता क्लोज कर दिया, जो भी इधर की है सोसाइटी की गाड़ियाँ वो सब आ रही है। बाकी ये भी रास्ता बंद हो गया है, ये भी रास्ता बंद हो गया। ये हैं हम मणिनगर, भैरवनाथ चौक के पास में मणिनगर।